पहाड़ नहीं, ये तुम्हारी सांस है। अरावली, जो दिल्ली एनसीआर को धूल, गर्मी और तूफान से बचाती है। आज वही अरावली कट रही है, घिस रही है, चुपचाप। पेड़ कट रहे हैं, पहाड़ तोड़े जा रहे हैं और हम स्क्रॉल कर रहे हैं। कल अगर गर्मी और पॉल्यूशन बढ़े तो जिम्मेदार कौन? अरावली बचेगी तो शहर बचेगा। वीडियो शेयर करो, आवाज उठाओ, सेव अरावली।